क्या आपने कभी सोचा है कि ये भैंचोद छींक क्यों आती है? रुको, दिमाग मत लगाओ ज्यादा, अभी आपके डॉक्टर साहब समझाते हैं। देखो भाई, जब धूल, मिट्टी या फिर कोई बैक्टीरिया, लोड़ा लहसुन कोई भी फॉरेन बॉडी आपकी नाक के अंदर जाती है ना, तो वहां की सेल्स इरिटेट हो जाती हैं और फिर सीधा मैसेज जाता है दिमाग को कि भाई कुछ लोचा है, इसे बाहर निकालो अभी के अभी। फिर दिमाग सिग्नल भेजता है डायाफ्राम को। ये वही मसल है जो फेफड़ों के नीचे होती है और ये जोर से सिकुड़ती है, हवा को अंदर से खींचती है और धड़ाम से उस सारी गंदगी को बाहर फेंक देती है। और जैसे बोलती है, निकल मादरजात, पहली फुर्सत में निकल। मतलब सिंपल है, छींक शरीर का अपना स्वच्छता अभियान है। तो भाई, छींक आए तो कभी मत रोकना, लेकिन हाँ, खुले में किसी के मुंह पे मत मारना। रुमाल या कपड़ा हमेशा साथ रखो। हाइजीन फर्स्ट, समझे? और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स जानने हैं तो फॉलो करो योर कूल डॉक्टर।